हमारा सबका मन है, सारे क्षेत्र का मन है, वो ये हो सके कि हम ललितपुर से एक जन शताब्दी ट्रेन चला सके जो सुबह 5 बजे निकले और 10 बजे लखनऊ पहुंचे। क्योंकि अब ये आखिरी छोर है, एक तरीके से एक आखिरी एरिया है। तो मैं आपको फिर से धन्यवाद देना चाहूंगा। प्रपोजल्स तो मैं बहुत सारे लाया हूँ। प्रपोजल में आपके पास एक और फिर से अर्जी भेजने वाला हूँ। कालपेट पे भी एक ट्रेन रोकने के लिए मैंने आग्रह किया है। कालपेट भी एक हमारा बीच में रह जाता है ललितपुर झांसी के, और वहाँ पे भी अक्सर ट्रेनें नहीं रुकती, तो उनको इधर ललितपुर आना पड़ता है या झांसी आना पड़ता है, और 150 रुपये तक तो बेचारे के चले ही जाते हैं। जितना उसको यहाँ से दिल्ली का भाड़ा उतना उसको कालपेट से झांसी का पड़ जाता है। ऐसे ही सर हमारे 2 आग्रह और हैं। आपने आज फुट ओवर ब्रिज के बारे में यहाँ पे बोला, तो मैं आपसे वही एक आग्रह और करूंगा कि एक झांसी वाला फुट ओवर ब्रिज भी अगर आप ठीक करवा देंगे, जो नया बन जाएगा, तो उससे भी बहुत सुविधा हो जाएगी। रेलवे को एक बार फिर झांसी के फुट ओवर ब्रिज के लिए भी धन्यवाद कहूंगा। आपके एस्केलेटर्स और एलिवेटर्स दोनों चलते मिलते हैं अक्सर, तो वो बहुत खुशी की बात है। तीसरा, मैंने आज ही मंत्री जी को एक और चिट्ठी बना के लिखी है। अभी 2 वर्षों के अंदर हम इसे कंप्लीट करके पूरा झांसी से कानपुर तक दोहरीकरण का काम पूरा कर लेंगे। यहाँ पे और भी जो अब हम ये जैसे जैसे हम ये काम कर रहे हैं, तो हाई लेवल प्लेटफॉर्म्स बन रहे हैं यहाँ, जिससे कि एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म से जाने को अभी यात्रियों को असुविधा हो रही है। बट मुझे बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि ये सारे फुट ओवर ब्रिज के भी वर्क सैंक्शन हो गए हैं, और हम एक एक करके इन्हें जल्द कमीशन करेंगे। और मुस्तरा में भी यहाँ पे फुट ओवर ब्रिज का कार्य चल रहा है, और वो भी हम कोशिश कर रहे हैं कि उसे भी शीघ्र से शीघ्र खत्म किया जा सके। माननीय सांसद जी के प्रयासों से यहाँ पे आज ये ठहराव की सुविधा मिल रही है। इस क्षेत्र की जनता के लिए ये बहुत अच्छी सुविधा होगी। मैं उनका फिर से धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने अपने पूरे बिजी शेड्यूल से ये समय निकाल कर आज इस ठहराव का यहाँ पे ये इनॉग्रेशन के लिए